नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग आए हैं जंगल में घूमने के लिए। आप देख सकते हैं जंगल का बहुत ही शानदार नज़ारा है। बहुत बड़ा पहाड़ है हम लोग के एरिया का। आप देख सकते हैं यहाँ मंदिर है। मंदिर में हम लोग नारियल चढ़ाने के लिए आए हैं। आप देख सकते हैं।